तो वेस्ट बंगाल से आज हमारे पास ये Air 3 आया हुआ है रिपेयरिंग के लिए, देख सकते हैं। ड्रोन ऑन नहीं हो रहा है, डेड कंडीशन में। तो इसको अभी हम रिपेयर करेंगे और रिपेयर करके आपको बताते हैं। तो अभी ये ड्रोन रिपेयर हो गया है। ड्रोन डेड कंडीशन में आया हुआ था हमारे पास, बट अब वर्किंग कंडीशन में है। टेक ऑफ भी हो रहा है ड्रोन। तो अभी हम इसको पैक करके दोबारा कोरियर कर देंगे।